24 meter per second. If a body is moving with 24 meter per second, convert it to CGS system. Hello, can you आप रिपीट करो ना. If a body is moving with 20, सुनो If a body is moving with 24 meter per second, convert it into CGS system. आपको पता है मीटर का CGS system क्या होता है और सेकेंड का CGS system क्या होता है? Convert it into CGS system. लिख लिया क्वेश्चन? Yes, miss. Next question लो. If a body is moving with 85, if a body is moving with 85 meter per second, convert it into meter, kilogram, hour system. Meter, kilogram, hour system. या हवर सिस्टम, मतलब आपको टाइम को हवर में कन्वर्ट करके लिखना है. मैम जस्ट रिपीट वंस अगेन. इफ अ बॉडी इज मूविंग विद 84 मीटर पर सेकेंड, कन्वर्ट इट इनटू मीटर किलोग्राम आर सिस्टम, मतलब टाइम आपका आर में होना चाहिए. समझे क्वेश्चन? आपको पता है ना 1 hour is equal to how much seconds? 1 hour is how much second? 36,600. 60 into 60. So उस तरीके से आपको conversion करना है. Start doing everyone. ये तीन questions solve करके लो. Ma'am, first question का वो where the time is in second, then units of bar. क्या हो गया? फिर से बोलो. फर्स्ट क्वेश्चन का थोड़ा ये नहीं हुआ, क्लियर नहीं हुआ मैम, क्या लिखा वो समझा नहीं मुझे. x is equals to 80 plus bt square दिया है, x आपका डिस्टेंस है, t आपका टाइम है जो सेकंड में मेजर होता है. आपको b का यूनिट निकालना है कि b का यूनिट क्या होगा. फर्स्ट वाला नहीं आया तो भी चलेगा, सेकंड थर्ड ट्राई करो, अगर फर्स्ट नहीं आता है तो गो फॉर सेकंड थर्ड. चलो स्टार्ट सॉल्विंग सेकंड थर्ड. मैं फर्स्ट सिखाऊंगी, आप लोग सेकंड थर्ड करो. आर में कन्वर्ट, आर सेकंड टू आर कन्वर्ट करना है, आर टू सेकंड नहीं करना है, ये बात दिमाग में रख लो. इज इट क्लियर? स्टार्ट सॉल्विंग, आई विल कम टू यू. Zoomin, switch on your cameras. I want everyone to switch on their cameras and do the things. Please switch on your cameras, everyone. सब लोगों को मुझे try करते हुए देखना है. Switch on your cameras, Shraddha, Krish, everyone. Switch on your cameras and try the things. Miss, third question. It is 85 or 84? Take it 85. Third question is 85 meter per second. You have to convert it into meter kilogram hour system. Means you have to take your time into hours. आपको सेकेंड को आवर्स में कन्वर्ट करके सिस्टम को वैल्यू लाना है कि कितना आएगा. आपको 1 hour टू सेकेंड का कन्वर्शन पता है तो 1 second टू आवर का कन्वर्शन उल्टा करना है यहाँ पे. स्टार्ट वर्किंग ऑन इट एंड लेट मी नो. टेक योर टाइम, आई डोंट हैव इश्यू, टेक योर टाइम. एवरीवन स्विच ऑन योर कैमरा. आयुष, आर्यन,
Okay, what about other people? Second question. मैं नेटवर्क इशू हो रहा है बार बार. What happened? Miss, आप second question repeat करेंगे क्या? If a person is moving with listen, second question. If a person is moving with 24 meter per second, calculate it into CGS system. You have to convert it into CGS system. Find it into CGS system. मैम थर्ड क्वेश्चन बताओ ना. आई टोल्ड ना द वेलोसिटी इज 85 मीटर पर सेकंड कन्वर्ट इट इनटू मीटर किलोग्राम आर सेकंड. तुम लोग दिमाग इधर ही रखो. मैम मेरा नो मैम मेरा बहुत नेट इशू हो रहा है इसके लिए मैंने वापस सॉरी. ओके अभी हो गया लिख लिया. हम वापस बताएं ना इधर बहुत नेट इशू द वेलोसिटी इज 85 मीटर पर सेकंड कन्वर्ट इट इंटू मीटर किलोग्राम आर सिस्टम. यहाँ पे आपको टाइम आवर में रखना है. सेकेंड को आवर में कन्वर्ट करके वैल्यू निकालनी है. Everyone, take one more question. The SI unit of force is Newton. Calculate the relation between. SI system and CGS system. Ma'am, can you repeat the question? Yeah, I can repeat the question. Wait. I'm telling the SI unit of force is Newton. Everyone, the SI unit of force is Newton. Calculate the relation between SI system and CGS system for force. Calculate the relation between SI system and CGS system for force. Can anyone tell me what is CGS unit of force? Joule. Force की बात कर रही हूँ मैं, energy की बात नहीं कर रही हूँ. और joule पहली बात SI system है. CGS system चाहिए मुझे force का. CGS unit क्या है force का? किसी को पता है? Dyne. Yes, it is dyne. Yeah, it is dyne. So CGS unit, write down. आगे लिखो. The CGS unit of force is dyne. आपको 1 newton equals to how much dyne निकालना है. The CGS unit of force is dyne. Calculate 1 newton equals to dash dyne. लिख लिया सबने क्वेश्चन. क्वेश्चन लिख लिया. फोर्स का फॉर्मूला बता देती हूँ. यूज दैट फॉर्मूला. फोर्स इक्वल्स टू मास इनटू एक्सेलरेशन. ये फॉर्मूला यूज करके आपको सारे काम करने हैं. स्टार्ट ट्राइंग एवरीवन.
पायल कैमरा क्यों बंद है? पायल, साक्षी, अनेश, स्विच ऑन योर कैमरास एवरीवन. मैम कैमरा वो नेटवर्क प्रॉब्लम होगा इसलिए आपको दिख नहीं रहा होगा. चलिए मेरा ओके थोड़ा बहुत अदर पीपल समझ. अबिन, सिदेश, रितेश, सृष्टि, देवेश, अक्षय, हर्ष, आदित्य, कैमरा क्यों बंद है? सब लोग कैमरा ऑन करके सॉल्व करेंगे, कोई भी कैमरा ऑफ करके नहीं करेगा. आई वॉन्ट यू पीपल वर्किंग, तो मुझे दिखना चाहिए कि आप लोग कर रहे हो करके. आई गिव यू द हिंट फॉर सॉल्विंग. सेकंड क्वेश्चन में 24 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है. क्या हुआ? सेकंड क्वेश्चन में 24 मीटर पर सेकंड स्क्वायर देना स्पीड. वेलोसिटी मीटर पर सेकंड स्क्वायर में मेजर करते हैं. स्पीड में जो सेकंड क्वेश्चन में 24 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया ना. मीटर पर सेकंड स्क्वायर में कोई वेलोसिटी मेजर करता है क्या? मैं वही बोल रही हूँ ना. क्या है फॉर्मूला वेलोसिटी का? फॉर्मूला क्या है वेलोसिटी का? व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी? बोलो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी? क्या होता है? पढ़ाया है ना मैंने. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी? डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है ना. तो डिस्टेंस किसमें मेजर करते हो? मीटर में. और टाइम सेकंड में. तो यूनिट का वेलोसिटी का मीटर पर सेकंड. इज इट क्लियर? यस मैम. मीटर पर सेकंड स्क्वायर नहीं होगा, मीटर पर सेकंड होगा. पीछे के नोट्स गो थ्रू करो अगर समथिंग इशू आ रहा है तो. आपके नोट्स में वो सारे यूनिट्स मैंने लिखवाए हैं कहीं ना कहीं. velocity is meter per second, acceleration is meter per second square. Keep it in mind. doubt, मैंने गलती से second square लिख दिया. No, no, you don't have to do that. It is only meter per second. Acceleration is meter per second square. याद है last time मैंने बताया था acceleration equals to what is acceleration? Change in velocity upon time. Velocity meter per second होता है, time second होता है. So it will become meter per second square. हमने rules में ये चीज सीखी थी. कुछ याद है? स्टार्ट सॉल्विंग एवरीवन. कैमरा ऑन करो.
अमित किसी को सेकंड क्वेश्चन आया? एनीवन गॉट द सेकंड आंसर? सेकंड वन? यस मिस करवाऊंगी. सेकंड वन आया? हाँ. कितना आ रहा है? जो नए लोग हैं वो आंसर करेंगे. I said velocity is 24 meter per second. CGS system में करना है. CGS system मतलब मीटर को सेंटीमीटर करना है और टाइम को सेकेंड ही होता है CGS system में भी. करेक्ट. तो मीटर टू सेंटीमीटर का रिलेशन देखा है ना हमने. 1 मीटर इज हाउ मच सेंटीमीटर? 100. यस. सो वो मीटर की जगह पे सिर्फ 100 मल्टीप्लाई करना है. सो वहां पे 1 मीटर इज 100 सेंटीमीटर. सो मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर. ऐसे सब्स्टिट्यूट करो और ट्राई करो कितना आ रहा है बताओ. 2400 सेंटीमीटर पर सेकंड. यस, 2400 सेंटीमीटर पर सेकंड. हु गॉट दिस आंसर? चेतना. ओके. ट्राई अदर पीपल. चेता को मिल गया. बाकी लोग ट्राई करो. मीटर को 100 सेंटीमीटर से सब्स्टिट्यूट करो और 100 को 24 से मल्टीप्लाई करो और देखो आंसर आ रहा है. समझा सबको क्या करना है? इज इट क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? वैष्णवी, इज इट क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? यस मिस. गोपिका? यस मैम. बैच टू पीपल समझ में आ रहा है क्या करना है? पायल समझा क्या करना है? Yes, ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन में सबको आ गया? सेकंड क्वेश्चन. सेकंड क्वेश्चन सबको क्लियर है? यस मिस. कितने लोगों को नहीं आया? रेज योर हैंड्स. फिर आई कैन एक्सप्लेन यू. कोई है ऐसा जो जिसको सेकंड क्वेश्चन नहीं आया? संस्कार को नहीं आया. और किसको नहीं आया? सिर्फ संस्कार को नहीं आया. दिव्या को नहीं आया? नहीं आया. जानवी नहीं आया? सेकंड क्वेश्चन नहीं. मिस बेटा क्या दिया है? वेलोसिटी 24 मीटर पर सेकंड दिया है, राइट? हाँ मिस. सो 24 मीटर पर सेकंड. थर्ड क्वेश्चन में सर आपने थर्ड पूछा. नहीं मैंने थर्ड वाला. सेकंड वन. थर्ड वन नहीं. सेकंड वन की बात कर रही हूँ फिलहाल मैं. आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट सेकंड वन. साक्षी को नहीं आया? क्या हुआ साक्षी? पिक अप. टीचर आई जस्ट जॉइंड टुडे. आई वाज नॉट बिफोर इन. ओके यू आर नॉट देयर. ओके ओके फाइन. ठीक है चलेगा. सी साक्षी ठीक है. सो यू जस्ट वेट. विल कंटिन्यू विद द थिंग्स. तो फिर शायद थोड़ा आगे समझेगा. ठीक है. डोंट वरी. ओके मैम. And again, you people are going to join into batch 3, na? So, वहाँ पे और clear हो जाएगा. So, you don't have to worry about it. ठीक है? Thank you, ma'am. Ma'am, I am also from batch 3. I am also joining today only. Okay. No issue. The people who have joined today, whoever is joining today for the first time, you don't have to worry. Okay? I'm just talking to the old people, जो लोग already lectures attend कर चुके हैं. तो कोई ऐसा है जो ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में था? उनको कोई है जिसको नहीं समझा? एवरीवन इज क्लियर विद द कांसेप्ट? ओके नाउ लेट्स गो अहेड विद द थर्ड सम. थर्ड सम देखो. थर्ड सम में वो क्या बोल रहा है कि यू हैव अ वेलोसिटी जो 85 मीटर पर सेकंड है. ध्यान से सुनो सब लोग. यू हैव अ वेलोसिटी जो 85 मीटर पर सेकंड है. आपको उस वेलोसिटी को, वो जो मीटर पर सेकंड है ना, उसको आपको कन्वर्ट करना है मीटर किलोग्राम आवर सिस्टम में. मतलब आपका टाइम जो है वो आवर में मेजर होगा. समझ में आ रहा है क्या बोल रही हूँ मैं? यस मैम. सबको क्लियर हो रहा है व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? यस मैम. जो लोग ओल्ड पीपल है, उन जो न्यू पीपल है, उनको समझ में आ रहा है? कीर्तना समझा व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? यस मिस. ओके सो नाउ वी नीड टू कन्वर्ट दैट सेकंड इनटू आवर. किसमें कन्वर्ट करना है सेकंड को? आवर्स में. आवर में. आवर्स में. आप जब हम सेकंड को आवर्स में, आवर्स को सेकंड में कन्वर्ट करना तो बहुत इजी है ना? हाँ. तो सेकंड को आवर में कन्वर्ट करना ये थोड़ा टफ है.
अब आपको मैं बताऊं, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में देखो एक सिखाया था कि मीटर टू सेंटीमीटर कैसे जाते हैं और सेंटीमीटर टू मीटर कैसे जाते हैं, याद है कुछ? हमने एक सब्स्टिट्यूट किया था, क्रॉस मल्टीप्लाई किया था, कुछ याद है? हाँ बस वही मेथड यहाँ पे यूज करना है. हम बोल रहे हैं 1 आर 3600 सेकेंड होता है, तो 1 सेकेंड को एक्स लो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो और 1 सेकेंड में कितने आर का कंट्रीब्यूशन है उसका आंसर निकालो. कुछ समझा उत्कर्ष? नहीं समझ में आ रहा है मैम, मुझे आंसर मिल गया. ठीक है, किसको मिल गया, किसको मिल गया आंसर? मैम मुझे अथर्व को मिल गया. ठीक है, सेकंड वन रहने दो, गो फॉर थर्ड वन. और सॉरी थर्ड वन रहने दो, गो फॉर फोर्थ वन. चलो फोर्थ वन ट्राई करो. मिस फोर्थ वाला हो गया. ठीक है, वो जिन लोगों का नहीं हुआ मैं उनको बोल रही हूँ, ओल्ड पीपल नहीं, फ्रॉम बैच टू पीपल. ट्राई थर्ड, ट्राई फोर्थ वन. थर्ड वन मैं सिखाऊंगी, फोर्थ वन ट्राई करो. ट्राई फोर्थ वन, स्टार्ट ट्राइंग फोर्थ वन. फोर्थ में तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ एसआई सिस्टम से सीजीएस सिस्टम में जाना है. पहले ये बताओ कि 1 न्यूटन मतलब एसआई सिस्टम में एक्चुअल यूनिट क्या है. न्यूटन तो साइंटिस्ट का नाम है, व्हाट इज द, कोई भी न्यू ओल्ड बैच वाला नहीं बताएगा. आई वांट दिस आंसर फ्रॉम द न्यू पीपल. 1 न्यूटन का केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर. यस, इट इज केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर. कितना समझा सकते हो कैसे आया केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर? सो मीन्स फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सीलरेशन. मास इन एसआई सिस्टम इट इज इट्स यूनिट इज किलोग्राम एंड एक्सीलरेशन इज मीटर पर सेकंड स्क्वायर. यस, सो एक्चुअल में फोर्स का यूनिट होता है केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जिसको न्यूटन ने अपना नाम दे दिया. सबको समझा कीर्तना ने क्या बोला? Yes. चलो सब लोग ये वैल्यू खुद से कैलकुलेट करो. देखो तुमको भी आ रहा है क्या केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर? 1 न्यूटन केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर सबको आ रहा है क्या? ट्राई टू कैलकुलेट फ्रॉम द फॉर्मूला. मास का एसआई यूनिट इज केजी एंड एक्सेलरेशन का एसआई यूनिट इज मीटर पर सेकंड स्क्वायर. एवरीवन ट्राई. देखो सबको केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है क्या? ट्राई दैट. फोर्स का फॉर्मूला लगा के केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर तक पहुंच रहे हो क्या? फाइंड आउट. पहुंचे. फोर्स इज मास इनटू एक्सेलरेशन. मास केजी में मेजर होता है और एक्सेलरेशन मीटर पर सेकंड स्क्वायर में मेजर होता है. सो फोर्स का एक्चुअल यूनिट इज केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर. ये सबको समझा? यस मैम. कोई ऐसा है जो यहाँ तक नहीं पहुंचा? कोई ऐसा है जिसको ये नहीं समझ में आया कि फोर्स का एक्चुअल यूनिट इज केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर? Anyone here? Raise your hand. सबको आ गया? सबको आया? बोनी आया? क्रिश आया? साक्षी आपको आया? मैम आई एम स्टिल डूइंग इट. ठीक बेटा, सुन ध्यान से सुनो. फोर्स इज मास इनटू एक्सेलरेशन, दैट्स ट्रू. आया ना? जिसको न्यूटन ने क्या नाम दे दिया? अपना नाम दे दिया. करेक्ट. जिसको न्यूटन ने अपना नाम दे दिया, दैट इज 1 न्यूटन इज केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर. लिख के लो ये रिलेशन.
वन न्यूटन इज केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, सब लोग लिखते लो ये रिलेशन। Okay, now everyone, you got kilogram per second, kilogram meter per second square, right? You got this. Now, you have to convert it into CGS system. Kilogram ka CGS is gram. Meter ka CGS is centimeter. And second ka CGS is second. So, kilogram se gram ka relation use karo. Meter se centimeter ka relation use karo. Aur nikalo. कि सीजीएस सिस्टम और एसएस सिस्टम में क्या रिलेशन आता है न्यूटन के। मैम कैन यू रिपीट वंस? या आई कैन रिपीट, फिर से सुनो व्हाट आई एम सेइंग। 1 किलोग्राम इस 1000 ग्राम, आपको सीजीएस पे जाना है, राइट? यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू सीजीएस। सो हमें पता है कि 1 न्यूटन इज किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अभी किलोग्राम से ग्राम में जाओ, मीटर से सेंटीमीटर में जाओ, और सेकंड तो सेकंड ही रहेगा। चलो रिलेशन डालो वहां पे, मैंने रिलेशन लिखवाए हैं, किलोग्राम से ग्राम का, मीटर से सेंटीमीटर का। कन्वर्ट करो उसको, ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर में कन्वर्ट करो। ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर आपका डाइन होता है। समझ में आया बड़े सेट? यस मैम। टुडे आई एम नॉट राइटिंग बिकॉज ये सारी चीजें आपको आना जरूरी है। जितनी चीजें मैंने सिखा दी है उसमें आपको ये आना चाहिए। सो फर्स्ट यू हैव टू ट्राई, देन आई विल टीच यू। सिद्धेश आई कैन नॉट सी व्हाट इज करेक्ट। यू हैव सेंड समथिंग,
जस्ट स्पीक अप. Did you converted those systems? Convert किया? Yes, ma'am. So क्या रहे? 10^5. Yeah, it is 10^5. So 1 newton is 10^5 time. Did you people got the answer? Yes, miss. कितने लोगों को नहीं आया? Raise your hands. नहीं आया तो raise your hands. अंजू हमको नहीं आया. ठीक है. Can you see my whiteboard? Yes, miss. Yes, miss. Okay. Wait for a while. Wait for 2 minutes. Let me set my camera.
सबको मेरा नोटबुक दिख रहा है? यस मिस। ओके सो आई सेड वन न्यूटन इज इक्वल्स टू हाउ मच डाइन दैट आई दैट वी नीड टू कन्वर्ट इज इट करेक्ट दिस इज व्हाट वी वुड नीड टू प्रूव और वन न्यूटन हमने क्या देखा इट इज वन केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यही देखा दिस इज व्हाट वी हैव सीन राइट यस हाय ना नेक्स्ट अब मुझे इसको सीजीएस सिस्टम में लेके जाना है कहाँ लेके जाना है सीजीएस सिस्टम सो वन न्यूटन ऐसे ही रहने दो किलोग्राम का सीजीएस क्या होता है ग्राम सीजीएस ग्राम होता है और किलोग्राम और ग्राम में क्या क्या रिलेशन है वन किलोग्राम इज थाउजेंड ग्राम थाउजेंड ग्राम मीटर और सेंटीमीटर में क्या रिलेशन है वन मीटर इज हाउ मच हंड्रेड सेंटीमीटर 100 सेंटीमीटर और सेकंड स्क्वायर वैसे ही रखो सो क्योंकि सेकंड स्क्वायर वैसे क्यों रखा क्योंकि सीजीएस में भी टाइम सेकंड में ही मेजर होता है 1000 इनटू 100 गिव्स यू 10 रेस्ट टू 5 और ये ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर ये आपका हो गया डाइन सो 1 न्यूटन इज 10 रेस्ट टू 5 डाइन ये क्लियर हुआ सबको लिख के ग्राम जैसे न्यूटन मीटर जैसे केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका न्यूटन होता है वैसे ही ग्राम सेंटीमीटर सेकेंड स्क्वायर आपका डाइन होता है समझ में आया सबको समझा लिख के रह ले रहे लिख के ले लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से हो गया सबका हो गया चलो एक और क्वेश्चन करके लो दो वन मोर क्वेश्चन और ये आप खुद करोगे मैं नहीं करवाऊंगी क्वेश्चन इज कैलकुलेट सीजीएस यूनिट फॉर वर्क ओके टेक क्वेश्चंस एवरीवन कैलकुलेट द रिलेशन बिटवीन सब लोग लिख रहे हैं ना यस मिस फिफ्थ वाला बिटवीन कैलकुलेट द रिलेशन बिटवीन ये फिफ्थ वाला है क्या हुआ ये फिफ्थ वाला है क्या हाँ फिफ्थ क्वेश्चन है ये जैसे आपने फोर्थ वन मैंने दिखाया ना आपको कैसे करना है वैसे ही करना है ट्राई करो कैलकुलेट द रिलेशन बिटवीन सीजीएस सिस्टम ऑफ वर्क एंड एसआई सिस्टम ऑफ वर्क कैलकुलेट द रिलेशन बिटवीन सीजीएस सिस्टम ऑफ वर्क एंड एसआई सिस्टम ऑफ वर्क ऐसा सिस्टम क्या है वर्क का वर्क किसमें मेजर होता है जूल जूल और सीजीएस सिस्टम क्या है वर्क का पता है रिजल्ट आपको 1 जूल इक्वल्स टू डैश चार्ज निकालना है 1 जूल इक्वल्स टू हाउ मच चार्ज आपको निकालना है ये आपको कैलकुलेट करना है पहले मुझे ये निकाल के बताओ कि 1 जूल एक्चुअली होता कितना है क्योंकि जूल तो नाम है साइंटिस्ट का तो व्हाट इज जूल जैसे न्यूटन था ना केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर वैसे जूल बताओ क्या होगा
वर्क डन का फॉर्मूला लिख लो चाहिए तो, वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्क इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्क इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। बताओ मुझे वन जूल क्या होता है, व्हाट इज द रियल यूनिट ऑफ वन जूल? जूल तो साइंटिस्ट का नाम है, वन जूल का मतलब क्या बताओ? किसी को आया? हाउ मच इज, व्हाट इज द एक्चुअल यूनिट ऑफ वन जूल? वन जूल का मतलब क्या है? ऐसा सिस्टम में वन जूल मतलब क्या? जैसे वन न्यूटन हमारा केजी पर सेकंड स्क्वायर था, केजी इंटू एम स्क्वायर इंटू ग्राम सेंटीमीटर, केजी मीटर स्क्वायर अपॉन सेकंड स्क्वायर, केजी मीटर स्क्वायर अपॉन सेकंड स्क्वायर। यस, सो वन जूल इज केजी मीटर स्क्वायर अपॉन सेकंड स्क्वायर। चलो इसका और रिलेशन निकालो, केजी को ग्राम में करो, मीटर को सेंटीमीटर में करो, और सेकंड तो सेकंड ही रहेगा। और बताओ मुझे वन जूल इज हाउ मच अर्थ? गिव मी द रिलेशन। मिस हो गया, किसका हो गया? मिस तेरा हो गया। अरे नाम बोल तो पापा। 10 raised to 7। या दैट इज करेक्ट, बट व्हाट इज योर नेम? जानवी। ओके वेट जानवी, लेट्स वेट फॉर अदर्स। एम इवन आई गॉट। ओके बाकी लोगों को करने दो। मैम ये सीजे सिस्टम में अर्ज होगा ना? हाँ सीजे सिस्टम में अर्ज होगा। यस मैम, मेरे को राइट आंसर मिला। आपका केजी का ग्राम हो जाएगा, मीटर का सेंटीमीटर हो जाएगा, सेकंड सेकंड में ही रहेगा। मिस मुझे भी मिला। ठीक है बाकी लोगों को करने दो। आपको आया पायल? बड़े बड़े दोस्त। हाँ मैम, हो मेरा। टुडे वी विल स्टॉप हियर, विल कंटिन्यू विद द थिंग्स फॉर द नेक्स्ट टाइम। जो सम्स नहीं आए ये सम्स में मैं वापस डिस्कस करूंगी, एंड जो बाकी के दो सम्स है वो भी हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। बट तुम लोग ट्राई करो,
लेट्स सी कोई सॉल्व कर पाता है क्या. ओके फर्स्ट एंड थर्ड क्वेश्चन इज होमवर्क फॉर यू. ट्राई इट. इफ इट इज नॉट कमिंग आई डिस्कस ऑल द फाइव सम्स. पांचों के पांचों नेक्स्ट टाइम वापस से डिस्कस करेंगे और ऐसे और टाइप के सम्स करेंगे. ठीक है. सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. बाय एवरीवन. टेक केयर. थैंक यू.